शीर्षक: तोता और मोर पात्र। वर्णनकर्ता: तोता। मोर वर्णनकर्ता: एक सुंदर जंगल में एक रंग बिरंगा मोर और एक चतुर तोता रहते थे। मोर गर्व से अपने पंख फैलाते हुए: मेरे पंख देखो, मुझसे सुंदर कोई पक्षी नहीं है। तोता मुस्कुराते हुए: तुम बहुत सुंदर हो मोर, लेकिन सुंदरता ही सब कुछ नहीं होती। मोर: तुम्हारा क्या मतलब है? सब मेरी प्रशंसा करते हैं। तोता: सच है, लेकिन मैं दूर तक उड़ सकता हूं, मनुष्यों से